গুড মর্নিং ফ্রেন্ডস, আজকে একটা অন্য টাইপের ব্লগ করতে চলেছি। আজকে ব্লগটা হচ্ছে মেইনলি এলবি প্রসাদ আই ইনস্টিটিউট নিয়ে, কারণ ওই ভিডিওটা যেটা আমি আমার চ্যানেলে পোস্ট করেছিলাম ওই ভিডিওটাতে অনেক কমেন্টস, অনেক লোকের অনেক কোয়েশ্চেন আছে, তো সেটা নিয়ে আজকে আমি ডিসকাস করব। তো পুরো ব্লগটা দেখো, আশা করি সব যা যা পয়েন্টস আমার মানে বলার সবগুলোই কভার করবো, তো ওটা পুরোটা দেখলে তাহলে তোমরা বুঝতে পারবে যা যা ইনফো, যা যা ডিটেলস আমার কাছে এই মুহূর্তে রয়েছে সেই সব ডিটেলসগুলো আমি তোমাদের কাছে শেয়ার করবো, যাতে পরে কোনো কনফিউশন না থাকে। এবার হ্যাঁ, অনেকের কাছে আরো অনেক কোয়েশ্চেন থাকতে পারে, বা সেগুলোর কাছে যদি অ্যান্সার আমাকে থাকে তাহলে আমি অবশ্যই জানাবো, বাট যদি না থাকে তাহলে তোমরা একটু সার্চ করো গুগল টুগলে, কারণ আমিও এটা ইনফরমেশন গুগল সার্চ করে পেয়েছিলাম, তো ওখান থেকে পুরো ট্র্যাক করে আমি গেছিলাম এবং আমার যা সার্ভিস আমি পেয়েছিলাম তাতে আমি স্যাটিসফাইড। তো পুরো ব্লগটা দেখো, আমার চ্যানেলটাকে যারা যারা নতুন আছে যারা সাবস্ক্রাইব করে, যারা ভিডিওটা দেখে প্লিজ সাবস্ক্রাইব করো, আর পুরো ব্লগটা এন্ড অব্দি দেখো। চলো স্টার্ট করা যাক। আরেকটা পয়েন্ট বলা ছিল, অনেকে বলেছে আমি পুরো ব্লগটা বাংলাতে করেছি, হিন্দিতে করিনি, ইংলিশে করিনি, একসাথে তিনটে ল্যাঙ্গুয়েজে কভার করা ডিফিকাল্ট, বাট আমি চেষ্টা করবো তিনটে ল্যাঙ্গুয়েজে মানে যে যে ইম্পর্টেন্ট ইনফরমেশন দেওয়ার সময় সেগুলো হিন্দিতে বলবো বা ইংলিশে বলবো, আর আশা করি কোনো অসুবিধা হবে না। সো আই এম ট্রাইং টু কভার মোস্ট অফ দ্য পয়েন্টস ইদার ইন বেঙ্গলি অর ইন হিন্দি অর ইন ইংলিশ, সো দ্যাট এভরি ওয়ান উইল বি এবল টু আন্ডারস্ট্যান্ড হোয়াট আই এম ট্রাইং টু কনভে। সো লেটস স্টার্ট। সো ফার্স্টলি দ্য মোস্ট ইম্পর্টেন্ট থিং ইস বুকিং অ্যান অ্যাপয়েন্টমেন্ট ফর এলবি প্রসাদ আই ইনস্টিটিউট ইন হায়দ্রাবাদ, হুইচ ইজ লোকেটেড নিয়ার বঞ্জারা হিলস অপোজিট পিবিআর মল। সো দ্যাট ইজ দ্য লোকেশন। তো যে লোক দেখ রে উনকো মানে বতা দূ, মানে হায়দ্রাবাদ গিয়া থা, হায়দ্রাবাদ মে এলবি প্রসাদ আই ইনস্টিটিউট বহুত জগা পে হ্যাঁ, তো ইয়ে থা বঞ্জারা হিলস কে পাস পিবিআর মল কে অপোজিট সাইড মে, তো ওহা পে মে আপনি পাপা কো লেকে গিয়া থা, কিউকি উনকি আই মে রেটিনা ডিলোকেট হুয়া থা, তো উনকো প্রবলেম হো রা থা উনকা লেফট আই মে, তো মানে সোচা ইসকা নাম মানে সুনা থা বহুত লোগো সে, ইসকা মতলব রিভিউজ ভি মানে দেখা থা গুগল পে জো কে কাফি আচ্ছা থা, তো মানে সোচা কিউকি না উনকো লেকে যাওয়া যায় একবার, এক ওপিনিয়ন লে একবার, এক ওপিনিয়ন ডক্টর সে মে মাঙ্গুঙ্গা কি উনকা লেফট টাইম মে অর কোই ইম্প্রুভমেন্ট হো সকতা হ্যায় কি নাহি, তো ইসলিয়ে মে আপনি পাপা কো এলবি আই প্রসাদ আই ইনস্টিটিউট হায়দ্রাবাদ মে লেকে গিয়া থা। তো পহলে অ্যাপয়েন্টমেন্ট কে লিয়ে আই হ্যাভ টু সার্চ ইন গুগল ওয়ার ফ্রম ওয়ার আই ক্যান গেট দ্য নম্বর অফ এলবি প্রসাদ আই ইনস্টিটিউট ফর বুকিং অ্যান অ্যাপয়েন্টমেন্ট। সো দের ইজ ওয়ান নম্বর উইচ ইজ অ্যাভেলেবল ইন গুগল উইচ আই এম গোয়িং টু শেয়ার উইথ ইউ, ইউ ক্যান গেট দ্য ডিটেলস অর দ্য অ্যাপয়েন্টমেন্ট নম্বর অর দ্য নম্বর ফ্রম উইচ ইউ ক্যান বুক দ্য অ্যাপয়েন্টমেন্ট ইন দ্য ডিসক্রিপশন। সো প্লিজ whoever is wanted to book an appointment for LB Prasad Eye Institute for their relatives or for their parents or for himself, call on this number, get the details, try to listen whatever the representative is trying to say, if any question, any doubts, try to clarify in that call only, and then get the appointment. The date for which the appointment will be booked, try to negotiate for that date because the dates are very crucial. So try to book the date which is more suitable for you. अब हम लोग गए कैसे थे, हैदराबाद हम लोग गए थे फ्लाइट के थ्रू। अब और भी जाने का ऑप्शन है, आप लोग चाहो तो ट्रेन में भी जा सकते हो, लेकिन हम लोग को जल्दी था तो हम लोग ने फ्लाइट बुक किया था कोलकाता टू हैदराबाद। हैदराबाद आप पहुंचोगे जब एयरपोर्ट पे, तो एयरपोर्ट से ये दूरी जो है एलबी प्रसाद आई इंस्टीट्यूट का वो करीबन ऑलमोस्ट क्लोज टू 1 आवर 45-50 based on the jam, on the traffic you have on that day. So, आप लोग जाओ वहाँ पे, आप देख सकते हो, आप गूगल में सर्च करते हो कितना दूरी में पड़ेगा। अगर आप लोग जा रहे हो बंजारा हिल्स जहाँ पे मैं गया था, वो हम लोगों को लगा था उस दिन में 45 मिनट्स के करीब, लेकिन हम लोगों को बोला गया था जब हम लोगों ने कार बुक किया था वहाँ पे जाके एयरपोर्ट में उतर के, तो हम लोगों को बोला गया था ये क्लोज टू 1 आवर लगता है वहाँ से एयरपोर्ट से पहुँचने में एलबी प्रसाद आई इंस्टीट्यूट। द नेक्स्ट पॉइंट इज होटल जहाँ पे हम लोग ठहरे थे, उसका डिटेल्स मैंने ऑलरेडी दिया था, हम लोग ठहरे थे अवरनेस्ट बंजारा में। तो बहुत लोगों से मुझे कमेंट्स में आया कि वो होटल कैसा है, वहाँ पे खाना मिलता है कि नहीं, वहाँ पे और क्या क्या एमिनिटीज़ है, तो मैंने वो पहले क्लियर कर दिया था। तो ये जो होटल है इसका इनबिल्ट रेस्टोरेंट नहीं है, दिस होटल डजंट हैव इट्स ओन रेस्टोरेंट जहाँ से आप फूड या फिर जाके आप खाना खा सकते हो वहाँ पे। लेकिन होटल का सबसे बड़ा एडवांटेज यही था कि
कि होटल का दूरी एलबीआई प्रसाद से ओनली 40 मीटर, 40 मीटर का दूरी। तो आप पैदल जाओगे तो आपको ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, ओनली 2 to 3 मिनट्स। मैंने दिखाया भी था पिछले वाले वीडियो में। तो लोकेशन वाइज आपके पेरेंट्स है, हर वक्त पॉसिबल नहीं होता है कि आप कार बुक करो और टाइम पे जब पहुंचो जो, और आपको अगर दूसरा कोई है तो कार बहुत जल्दी बुक करना पड़ता है और टाइम से पहले जाके वहां पे पहुंचना पड़ता है। लेकिन अगर आप इस होटल पे रहोगे तो ये होटल से एलबी प्रसाद आई इंस्टीट्यूट का दूरी बहुत कम है। तो अगर चाहो भी आप बीच में, मान लो चेकअप बहुत लेट हो रहा है, आप बीच में जाके होटल में आके वापस आप जा सकते हो वहां पे, तो ये एडवांटेज है। तो इसीलिए मैंने ये होटल बुक किया था। मैंने देखा था कि इस होटल से दूरी बहुत कम है तो मैंने इसलिए ये होटल लिया था। अब दूसरे लोगों को, बहुत लोगों को ये होटल शायद पसंद ना आए क्योंकि यहाँ पे रेस्टोरेंट नहीं है ना, फूड मिलता है आपको, जो भी फूड है बाकी सब कुछ है, बाहर से आप ऑर्डर कर सकते हो या लेके भी आ सकते हो। तो वहां पे और भी सारे होटल्स हैं, लेकिन आप प्राइस में जाओगे तो ऑब्वियसली आप सोच सकते हो हैदराबाद में आपको रिजनेबल प्राइस में होटल, वो भी इस लोकेशन में, आप देख लो सोच लो कितना मिलेगा। क्योंकि जब मैं गया था तो मुझे और कुछ नहीं मिला था, और खाने का जो कांस्टेंट था वो मेरे लिए नहीं था, क्योंकि मुझे पता था सामने, मैंने देख लिया था सामने और एक बंगाली रेस्टोरेंट है, क्योंकि मैं बंगाली हूँ, और एक बंगाली रेस्टोरेंट है, मुझे वहां पे बंगाली खाना मिल सकता है, तो इसलिए मैंने ये होटल चूज किया था। अब आप गूगल सर्च करो, और भी शायद बहुत कुछ होटल आपको मिल सकता है, वो होटल्स वहां पे बहुत है, लेकिन डिस्टेंस, द मोस्ट क्रिटिकल थिंग इज द डिस्टेंस। आप डिस्टेंस जाओगे, आपको ऑटो पकड़ना होगा या आपको बस पकड़ना होगा या आपको कार बुक करना होगा, राइट? तो उसके लिए यू हैव टू पे सम मनी, सो दैट इज ऑल्सो अ क्रूशियल थिंग व्हेन यू डिसाइड अबाउट होटल और वेयर यू आर गोइंग टू स्टे। तो सब कुछ सोच के मैंने ये होटल लिया था। अब अगर आपको और दूसरा कुछ होटल लेना है तो आप बेशक ले सकते हो, देर इज नो हार्म इन दैट, मगर जैसा आपका मतलब पोजीशन रहे, जैसे आप चाह रहे हो कि मुझे ये चाहिए, मुझे खाने का उतना प्रॉब्लम नहीं हो सकता है क्योंकि सामने दूसरा खाने का रेस्टोरेंट है, वहां पे रिजनेबल प्राइस में खाना मिल सकता है, देन यू कैन ऑप्ट फॉर दिस पर्टिकुलर होटल वेयर आई हैव स्टेड, ऑनेस्ट बंजारा। ऑल्सो मैंने उसका नंबर भी दे दिया है, आप चाहो तो कॉल कर सकते हो। जो जो आपको क्लैरिफिकेशन चाहिए, जो जो आपको डिटेल्स लग रहा है कि कहाँ मतलब रूम कैसा है, रूम का इमेजेस आप देखना चाहते हो, तो वो लोग आपको व्हाट्सएप में इमेजेस भेज देंगे। रूम साफ सुथरा है, क्लीन था, हम लोग जब गए थे कोई हम लोग को दिक्कत नहीं आया था, एसी भी है, हम लोग जो रूम में थे वो अच्छा था काफी, वहां पे एसी भी था और बाथरूम भी ठीक ठाक था, एकदम नीट एंड क्लीन था, तो हम लोग को कोई दिक्कत नहीं आया था। और कबर्ड भी था, आप लोग अगर आप जो पहन के जा रहे हो वो आप कहीं पे रखना चाहते हो तो वो भी आप वहां पे ऑप्शन है, और वहां पे वाईफाई है। जो हम लोग, मैं जब गया था तो मैं अपना काम मतलब ऑफिस का काम लेके गया था, तो मैंने वहां से काम भी किया था वाईफाई के थ्रू। अब आप लोग देखो, आप लोग उनसे पूछो, अगर आपको कुछ जानना है तो नंबर दिया गया है, आप उस पे कॉल करो, उनसे पूछो क्या क्या चाहिए आपको, क्या प्राइस है, कौन सा रूम का कैसा प्राइस है, क्या क्या चीजें मिल सकता है वहां पे, तो आपको वो लोग इन्फॉर्म कर देंगे। द नेक्स्ट थिंग इज टॉकिंग अबाउट द फूड। इन हैदराबाद वेयर आई हैव स्टेड ऑनेस्ट बंजारा, आई वॉज लुकिंग फॉर बंगाली होटल बिकॉज आई एम गोइंग नॉट अलोन विथ माई फादर, सो आई मे एडजस्ट विथ द अदर काइंड ऑफ फूड, बट ही इज लुकिंग फॉर होम मेड फूड बिकॉज ही इज ओल्ड एंड ही इज नॉट अकस्टम्ड टू हैविंग रिच फूड और स्पाइसी फूड। तो मुझे, मैं ढूंढ रहा था वहां पे जहां पे अच्छा बंगाली खाना मिल सकता है, तो मुझे लगभग बहुत कम ही डिस्टेंस में एक रेस्टोरेंट मिल गया था, बंगाली रेस्टोरेंट। यहाँ पे खाना की क्वालिटी देख के मैं बहुत मतलब मुझे सरप्राइज लगा कि इतना खाना, अच्छा खाना यहाँ पे भी मिल सकता है, क्वालिटी एंड क्वांटिटी बोथ आर गुड। तो मैं वहाँ पे गया था और मुझे, मैं अपने पापा को भी लेके गया था तो उनको भी खाना बहुत पसंद आया था, तो वो उसका भी मैंने दिखाया है, उस जो पिछले वाला जो मेरा यूट्यूब वीडियो है वहां पे आप देखोगे तो वहां पे भी आप देखोगे कि मैंने दिखाया है कहाँ पे रेस्टोरेंट है, वो भी बहुत मतलब लगभग आप चाहोगे तो 2-3 मिनट में पैदल आप जाओगे तो वो रेस्टोरेंट मिलेगा, तो वहां से आप खाना खा सकते हो या पैक कर भी लेके आ सकते हो, एंड वहां का सर्विस बहुत अच्छा है, दे आर वेरी गुड।
एंड जो ओनर था उनको बंगाली भी समझने में आता है, जो जो लोग बंगाली है उनको दिक्कत है कि दूसरे लैंग्वेज में आप नहीं बोल पा रहे हो, तो दे कैन टॉक इन बंगाली टू दैट पर्सन, जो ओनर है वो बंगाली में बात कर सकते हैं और बंगाली समझते भी है। और खाना का प्राइस भी है वो भी बहुत रिजनेबल है, तो इसलिए हम लोग वहाँ पे गए थे। अब जो लोग का अलग है कि आप लोग चाह रहे हो जहाँ पे इनबिल्ट रेस्टोरेंट है वहाँ पे प्राइस भी ज़्यादा लगेगा आई गेस, तो वो आप एक बार देख लो सोच समझ के फिर डिसीजन लेना। नाउ द नेक्स्ट थिंग इज टॉकिंग अबाउट द सर्विस प्रोवाइडेड बाय एलवीआई प्रसाद। तो मैं जब अपने पापा को लेके गया था, मुझे एक टाइम दिया गया था, आप जब भी बुक करोगे आपके मोबाइल जो रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर वहां पे एक एसएमएस आएगा, वहां पे आपको बोला जाएगा कि क्या क्या डॉक्यूमेंट्स आपको लेके आना है। मोस्टली यू हैव टू प्रोवाइड योर एड्रेस प्रूफ और आईडी प्रूफ। आई थिंक एट दैट पॉइंट ऑफ टाइम नो फोटोज आर रिक्वायर्ड, ओनली आईडी प्रूफ, एड्रेस प्रूफ एंड लास्ट वैक्सीनेशन सर्टिफिकेट इज रिक्वायर्ड। तो मैं वो लेके गया था, मेरा खुद का भी और पापा का भी। तो वो हम लोग दिखाए थे वहां पे, फॉर जो अपॉइंटमेंट टाइम आपको दिया जाता है उससे आप चाहो तो थोड़ा बेहतर है कि आप आधा घंटा या 15 मिनट पहले पहुंच जाओ, फिर उन लोगों का खुद का प्रोसेस रहता है, दे विल चेक कि आपका नाम वहां पे रजिस्टर है कि नहीं, कौन से टाइम पे आपका अपॉइंटमेंट स्लॉट है, फिर वो लोग आपको बैठने के लिए कहेंगे, फिर जैसे होता है फिर आपको बुलाएंगे, फिर वो पेमेंट वगैरह जो भी प्रोसेस होता है दे विल कंप्लीट दैट, देन दे विल आस्क यू टू गो टू ऑप्टोमेट्रिस्ट एंड देन फाइनली टू द डॉक्टर हु इज गोइंग टू चेक द पेशेंट। हम लोग जब गए थे तो हम लोग, मैं अपने पापा को वहां पे लेके गया था, हम लोग को बोला गया था वहां पे एक बहुत अच्छा चीज है कि दे हैव देयर ओन कैंपस जो काफी बड़ा है, एंड वो कैंपस में हर एक एज के लिए, जैसे एल्डर के लिए अलग एक बिल्डिंग है, चाइल्ड के लिए अलग एक बिल्डिंग है और दूसरा अलग एक बिल्डिंग है, तो वहां पे वो रश नहीं होता है और क्राउड नहीं होता है, और वहाँ का जो इनबिल्ट आपका ये है रेस्टोरेंट है वो भी काफ़ी अच्छा है। क्योंकि हम लोग जब गए थे हम लोग का अपॉइंटमेंट था 9 बजे, तो हम लोग ब्रेकफास्ट करके नहीं गए थे, हम लोग वहाँ पे आके जो वहाँ का इनबिल्ट रेस्टोरेंट है वहाँ पे आके हम लोग ये गए थे, हम लोग वहाँ पे ब्रेकफास्ट किए थे जो अच्छा था काफ़ी। और जो वैसे आपका प्रोसेस रहता है, तो मैंने जो बोला कि पहले आपको पेमेंट का प्रोसेस कंप्लीट करना पड़ेगा, फिर वो लोग आपको बोलेंगे, कॉल आएगा पेशेंट के नाम से बुलाएंगे, फिर आपको लेके जाना पड़ेगा ऑप्टोमेट्रिस्ट जो काफी अच्छे से बहुत टाइम लेके चेक करता है, जो काफी अच्छा चीज है। बहुत जगह पे होता है कि दे डू इट इन हरी, बहुत जल्दी खत्म करना है फिर दूसरे पेशेंट को बुलाना है, यहाँ पे वो चीज नहीं है, दे डू दिस थिंग वेरी थॉरली वेरी प्रोफेशनली। आप लोगों को बुलाएंगे, आपको पूछेंगे कि आपका प्रॉब्लम क्या है, कहाँ पे दिक्कत हो रहा है, बहुत टेस्ट करवाएंगे, फिर एक रिपोर्ट वो लोग जनरेट करेंगे, जो जाएगा जो डॉक्टर है जो फाइनली जाके देखेंगे। तो दूसरा चीज के लिए जैसे मेरे पापा का रेटिना का चीज था, तो इसलिए लिए शायद प्रोसेस अलग था, कोई दूसरे पेशेंट का अगर दूसरा काइंड ऑफ आई प्रॉब्लम है तो वो शायद प्रोसेस अलग हो सकता है, बस जनरली दिस इज द प्रोसेस विच यू आर गोइंग टू सी ओवर देयर। अब डॉक्टर जो थे वो भी काफी अच्छे थे, उन्होंने पूछा क्या क्या प्रॉब्लम हो रहा है, बहुत टाइम लेके ध्यान से देखा, और जो हो सकता है जो पॉसिबल सोल्यूशन है वो काफी अच्छे से बताया। तो आप भी जब जाओगे वो अच्छे से पूछ लेना कि क्या वो इम्प्रूवमेंट या फिर कोई भी जो है वो कब आपको दिखाना है, कब चेकअप करवाना है, वो आप अच्छे से पूछ लेना, और वो आप अगर पूछोगे तो दे आर गोइंग टू आंसर इट वेरी थॉरली एंड वेरी प्रॉपरली। वो लोग ऐसे कुछ छुपा के नहीं, ये आपको बोलेंगे कि हाँ ये हो सकता है, जो कि एक्चुअली पॉसिबल नहीं है, तो वो चीज मुझे बहुत अच्छा लगा, दे आर वेरी ट्रांसपेरेंट अबाउट इट। अब दूसरा चीज़ है जो काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो है टेली कंसल्टेशन। एक होता है जो एग्जिस्टिंग पेशेंट है, जो जब भी आप वहाँ पे रजिस्टर करोगे जो एग्जिस्टिंग पेशेंट है उसके लिए एक आईडी जनरेट होता है, एक यूनिक आईडी टू आइडेंटिफाई दैट पेशेंट, जो रिकॉर्ड और हिस्ट्री में भी रहता है। तो वो आईडी से आप जाओगे, एक आपका वो लोग जब आप बोलोगे टेली कंसल्टेशन तो नंबर इज गोइंग टू बी द सेम, वो नंबर जिस से आप अपॉइंटमेंट करोगे उसी से आप टेली कंसल्टेशन का भी आप अपॉइंटमेंट कर सकते हो। तो आप जब करोगे अपॉइंटमेंट दे आर गोइंग टू एलोकेट दैट पेशेंट टू सम पर्टिकुलर डॉक्टर हु इज गोइंग टू कंसल्ट दैट पेशेंट थ्रू वीडियो और थ्रू ऑडियो। तो जब आप पूछोगे तो आप पूछ लेना कि ये ऑडियो होगा या वीडियो होगा ये टेली कंसल्टेशन, वो आप कंफर्म कर लेना। कभी कभी वो लोग बोलते हैं, ये दिक्कत कभी होता है कि मैंने देखा है कि आप बोलोगे वीडियो कंसल्टेशन लेकिन वो लोग नोट करते हैं ऑडियो कंसल्टेशन,
तो उसमें दिक्कत हो जाता है। जो एग्जिस्टिंग पेशेंट है उनका ऑलरेडी रिकॉर्ड रहता है, तो PID आप जो ID नंबर होता है, PID नंबर वो आप जब डालोगे तो ऑलरेडी उनके पास वो डिटेल्स रहता है, तो उनके पास ऑलरेडी आपका जो पेशेंट है उसका ऑलरेडी मेडिकल हिस्ट्री है उन लोगों के पास, तो उसके ऊपर वो जज करते हैं। अब जो प्रॉब्लम है जो आप पूछना चाहते हो कुछ अगर क्लैरिफिकेशन है, क्योंकि जो जैसे बाहर के लोग हैं, हर कोई तो हैदराबाद में नहीं है, जो बाहर कोलकाता या दूसरे सिटी से जा रहे हैं वो जाने के बाद में फिर से एक बार एक कुछ क्लैरिफिकेशन या फिर कुछ क्वेरी है उसका वो जानना चाहते, सॉल्यूशन क्या होगा, तो इसके लिए आप टेली कंसल्टेशन के थ्रू ये कर सकते हो। इसका चार्जेस मेनली होता है 400 रुपीज़, जो मैंने 1-2 महीने पहले किया था, लेकिन आप वो पूछ सकते हो कि चार्जेस वो बता देंगे, जो भी रिप्रेजेंटेटिव वो कॉल में रहेंगे। तो टेली कंसल्टेशन नंबर का मैंने पहले ही बताया, जो नंबर अपॉइंटमेंट के लिए होता है वही नंबर टेली कंसल्टेशन के लिए भी है। और जब वो आप बोलेंगे वो आपको अच्छे समझाएंगे। यहाँ पे एक ऐप होता है कनेक्ट केयर करके, उसका लिंक भी वो लोग आपको SMS के थ्रू भेज देंगे। वो ऐप आपको डाउनलोड करना है प्ले स्टोर से। उस ऐप में जब आपका टेली कंसल्टेशन हो जाएगा वो रिपोर्ट वहां पे रहता है, उस जो पेशेंट है उसका रिपोर्ट एंड एवरी अदर डिटेल्स आर रिकॉर्डेड ओवर देयर, सो यू आर गोइंग टू गेट दोज डिटेल्स फ्रॉम द ऐप ऑल्सो, अबाउट द हिस्ट्री, अबाउट द मेडिकल एडवाइस दैट डॉक्टर हैज गिवन टू दैट पर्टिकुलर पेशेंट। तो ये पूरा चीज आप वहां से देख सकते हो। तो जितना भी मेरे पास इंफॉर्मेशन था, जो नॉलेज है मेरा, जो इंफॉर्मेशन है इस पूरा प्रोसेस के बारे में, आई हैव शेयर दैट ऑल द इंफॉर्मेशन। उसके बाद भी अगर कुछ क्वेश्चन रहता है तो यू कैन डेफिनेटली आस्क दोस क्वेश्चन इन द कमेंट सेक्शन। इफ आई हैव द आंसर्स आई विल डेफिनेटली रिप्लाई, इफ आई डोंट हैव देन आई विल आस्क यू टू सर्च इन गूगल और टॉक टू द टीम, द नंबर विच आई हैव प्रोवाइडेड, वहां पर आप पूछोगे, दे विल आई थिंक दे विल क्लैरिफाई ऑल योर डाउट्स। जितना भी आपके पास क्वेश्चन है वो लोग उसका आंसर कर देंगे। तो ये था आज का पूरा ब्लॉग, दिस इज काइंड ऑफ अ डिफरेंट ब्लॉग दैट आई हैव गिवन फॉर द फर्स्ट टाइम इन आई एम गोइंग टू प्रोवाइड इन माई चैनल। तो होपफुली आपको जितना भी मैंने इंफॉर्मेशन है उससे मदद मिलेगा। तो ये ब्लॉग अगर आपको पसंद आए तो ये लाइक करना, कमेंट करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। थैंक यू।